Hello guys, this is Shaza and today I'm gonna discuss tips to sleep fast at night part 2. So tip number 1 is turn off all the electronics like TV, mobile phones and guys ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है हमारी आइज़ के लिए और हमें नींद नहीं आती क्योंकि इसमें से ब्लू लाइट निकलती है जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं है हमारी हेल्थ के लिए। तो सोने से पहले आप कोई बुक रीड कर सकते हैं, कोई म्यूजिक सुन सकते हैं। आधे घंटे तक सोने से पहले बिल्कुल भी आपको फोन को टच नहीं करना है, कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम टच नहीं करना है। लिमिट कर देना है गाइज आपको कैफीन। आप बेड पे सोने जाने से 6 घंटे पहले तक आपको बिल्कुल कोई कैफीन नहीं लेना है, बिल्कुल भी नहीं लेना है, नहीं तो आपको नींद नहीं आएगी और प्रॉब्लम हो सकती है। टिप नंबर 3 इज बेड पे जाने से पहले आपको बहुत ज्यादा हेवी डिनर नहीं करना है, बहुत सारा कुछ हेवी मील नहीं लेना है, स्नैक्स नहीं लेने हैं, नहीं तो आपको नींद ढंग से नहीं आएगी। इफ यू लाइक दिस वीडियो देन काइंडली सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल।